Friends, though I consider myself to be student of science, people call me teacher. Yes, my hairs have turned gray while teaching the students. In different category at different places, I have visited some few universities. I am engaged in the teaching for the private tuition class by name Safe Hands. And I sincerely feel that not many students are considering me to be their teachers. Still, they are in touch with me. They respect me. And I am teacher in true way. At present, I sincerely feel that the whole students community is under one tremendous pressure. I'm not a psychologist so that I can give you some sincere and wonderful solutions. But based on my experience, I would like to share some few thoughts with you people. It is definitely true that we all are undergoing through a pandemic, whether it is man-made or whether it is nature's made. But we all are under tremendous threat. We don't know exactly what will happen tomorrow, how will be our tomorrow. And truly speaking, will tomorrow exist? This particular feeling is responsible for reducing our efforts to live. This reduces our efforts to study. This reduces our efforts to enjoy. And this reduces our efforts to fight. So, dear all, please believe that whenever there is a night, some other time there will be a morning. And for that particular morning, you will need to be properly weaponed. You need to be properly prepared. So, don't stop your preparation. Exam is at present scheduled. I am particularly talking to the students who are in 12th standard, who are in means who have completed their 12th standard and they are preparing for the competitive exam. It was said that it will be on this date, then it got postponed, then again postponed, and now it has been declared. And yet you are not sure will it be on that particular day. Neither your parents are sure nor government is sure. But what must be sure is you should keep on preparing for the same. अब आप लोग बोलोगे कि सर कितना prepare करना है उसमें? अब revision भी इतनी हो गई कि वो पहला पन्ना पलटते बराबर पता रहता है कि दूसरे पन्ने पर क्या है. So यार for this particular matter, be very sincere with yourself. Try to search out which topics are untouched. I am damn sure there are some few topics which you have left completely. ये होगा ही नहीं, इसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आएगा, इस तरह के बहाने बनाकर हमने कुछ टॉपिक छोड़ दिए हैं. आप जो भी हो, जहां से भी पढ़ रहे हो, जो भी इंस्टीट्यूट से पढ़ रहे हो, मगर आप हो इंसान. और इंसान होने के नाते हम लोग अपने आप से भी कई बार झूठ बोलते हैं. इन झूठ में से एक झूठ यह है कि मेरा सब हो चुका है. ऐसा नहीं होता. तो जो टॉपिक आपने छोड़ दिए हैं डर के मारे या उसके बारे में आपको अच्छा नहीं लगता उस कारण, वो अभी मत कीजिए, वो अभी कर लीजिए पूरी ताकत से और अपनी तैयारी चालू रखिए. दो चार चीजें सजेस्ट करूंगा बहुत अच्छी तरह से प्रिपरेशन करने के लिए. एक, YouTube पर से स्टडी मत कीजिए. मोबाइल का यूज मिनिमम कीजिए. बुक्स पढ़िए और जितना हो सके उतना लिखने की कोशिश कीजिए. जितना ज्यादा लिखोगे उतना ज्यादा रजिस्ट्रेशन होगा. और ये बहुत जरूरी रहेगा क्योंकि ये चीज जितना आप अच्छे से करोगे उतना आपको वो ठीक तरह से समझ में आएगा और अच्छी तरह से रजिस्ट्रेशन भी होगा. ये रजिस्ट्रेशन होने के लिए जितनी ज्यादा सेंसरी ऑर्गन्स काम में आएगी उतनी वो बेहतर तरीके से रजिस्ट्रेशन करती है. सो आई स्ट्रांगली सजेस्ट
don't study by seeing some particular videos, because when you are seeing your videos, your all other sensory organs are closed. जब आप टीवी पर कोई गाना देखते हो, आप वहां पर रिदम नहीं देते हाथ से, वो थिएटर में कुर्सी में जब बैठे रहते हो तभी देते हो. यू डोंट हैव टीयर्स इन योर आईज व्हेन यू आर सीइंग सम पर्टिकुलर सैड सीन ऑन टीवी. द रीजन इज दिस, दैट दिस पर्टिकुलर मीडिया इज ब्लॉकिंग योर ऑल अदर सेंसरी ऑर्गन्स. तो उस कारण मेरा सजेशन रहेगा कि जितनी स्टडी कर पाओगे उतनी लिखन कर और किताबों के जरिए से कीजिए. बेमतलब में बेतहाशा टेस्ट सॉल्व करते हुए कुछ फायदा नहीं होने वाला है. जो वीक टॉपिक्स है उनको स्ट्रांग करने की कोशिश कीजिए. जो आपको सब्जेक्ट अच्छा नहीं लगता उसको अच्छा लगे इस तरह से बातें कीजिए, और अपने आप को संभालिए. इसके लिए एक, मोबाइल को यूज करके या मीडिया यूज करके स्टडी मत कीजिए. दूसरा, टीवी की न्यूज कम देखिए. आपस में बात करते वक्त एक राशनिंग लगा लीजिए कि मैं कोविड के बारे में या ये लॉकडाउन के बारे में केवल 2 मिनट बात करूंगा, 2 मिनट के बाद में उसके ऊपर बात नहीं होगी. ये इस तरह से अगर कुछ तय किया तो बहुत अच्छा रहेगा. कम से कम 8 घंटे स्टडी आपका हर रोज होना ही है, और उसके साथ में अगर वक्त बचता है, और अभी बचेगा ही, तो उसमें जो चीज आपको हॉबी लगती है उसको पूरा करने की कोशिश करो. वो कुछ भी हो सकती है, वो डांस हो सकता है, वो गाना गाना हो सकता है, वो पढ़ना हो सकता है, वो पेंटिंग हो सकता है, वो कुकिंग हो सकता है, जो भी हो. मगर धीरज मत खो, क्योंकि इंडिया ये एक ऐसी कंट्री है कि जिसमें यूथ बहुत बड़ी मात्रा में है. ये यूथ यूथ तभी रहेगा जब वो यूथ होगा. परेशानी से थके हारे आप यूथ नहीं रहोगे, आप बूढ़े बन जाओगे. यानी केवल आपकी तनु जो है वो यूथ की रहेगी, शरीर यूथ का रहेगा मगर मन बूढ़े का रहेगा. ये ऐसे यूथ कोई काम में नहीं आएंगे. सो बी ब्रेव, बी एनर्जेटिक, बी रियल स्टूडेंट्स एंड प्रिपेयर, क्रैक एंड गेट योर सक्सेस. थैंक यू.